बोलो। हेलो दोस्तों, ये है वॉशिंग मशीन। समटाइम इसका पानी ब्लॉक हो जाता है, ऊपर से पानी निकलता नहीं है, एकदम से पानी ब्लॉक रहता है। इसकी वजह से ना तो यहाँ पे समटाइम कुछ ना कुछ फंस जाता है। जैसे हम कपड़े धोते हैं, सफाई नहीं होती, उसमें ऐसा मटेरियल इकट्ठा होकर यहाँ पे ब्लॉक कर देता है पानी, इस वजह से निकलता नहीं। उसके लिए ये मैंने पहले खोल के रखा है, तो इसलिए साफ़ कर दिया हुआ। अब मैं आपको उसके बाद का प्रोसेस बताता हूँ कि कैसे फिट करना। इसको इसमें डालेंगे, ये स्प्रिंग रहेगा, इसको टाइट करके ना यहाँ पे ऐसे चूड़ी होगी इसकी, वो टाइट कर देंगे। ध्यान रहे कि प्रॉपर चूड़ी अच्छे से आनी चाहिए। इसमें किसी टूल की ज़रूरत नहीं, हाथ से टाइट होता रहेगा। ये इसमें रहेगा, ये इसका लॉक रहेगा, जो कि हमें ये एरो है, इसमें डालेंगे। ये इसका लॉक है। अब ये फिट हो गया। उसके बाद ये पाइप है इसका, इसको हम यहाँ पे लगा देंगे। ये ऐसे ऐसे पाइप आपको पता ही होगा, ये तो देखने में आता सामने। ये इसका कवर होगा, उसके बाद हम इसको कवर कर देंगे। ध्यान रहे कवर अच्छे से करना है।